वेलकम टू द ब्रांड न्यू व्लॉग। तो गाइस आज मैं और चलते पहले सुनिए। तो गाइस पहले हम दोनों मैं और दुल्हा के इतने देर से हम वेट करी जाते उस चीज़ का एक मिनट उस चीज़ का वेट करी जाते। हमें एक सरप्राइज मिल गया है, बाबा ने हमें दे दिए। तो सरप्राइज वो भी उनके पैसे का नहीं, हमारे पैसे का। मतलब एक ही तो बात थी। 3, 2, 1 सरप्राइज दिखाने के लिए गो। गाइस चेक करें हमारी अल्ट्रा वॉच। मैं छोटा मेरा छोटा। अच्छा ये भैया आपको ये घड़ी बड़ी वाली मेरी है, छोटी इसकी है। तो गाइस वो बर्थडे पे मुझे पैसे मिले थे मुझे 2000 मिला, से 2000 मिला 4000 रुपया। तो उसे देने एक पैसे नहीं गिरे, अच्छा मुझे फील हुआ था कुछ गिरा। तो गाइस ये घड़ियाँ में मिली है, तो अनबॉक्सिंग करने लगे। गाइस हमने पीस ना नया पहले इस घड़ी की अनबॉक्सिंग करेंगे। नहीं आनी थी ये बैठी अभी भी रो रही थी, मैं व्लॉग में आना। चलो अनबॉक्सिंग करो। और अनाया की कल आएगी, पहले मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर लूँ। आती नहीं है इसको, फिर से नहीं बोलते। इधर से नहीं, उधर से खोलना। इस घड़ी का मुझे कब से वेट था जो आ गई है। ये अब्दुल्ला को कहा यहाँ से खोले, यहाँ से। छोड़ो मैं खोलता हूँ उसकी। बाकी सामान आप खोल देना ना, ये बस ये तो मुझे खोलने दो। यहाँ से खोलो, ऐसे खोलो। बस मेरे कोई बस खुल गई। यहाँ से खोला। एक मिनट ना, खोल दो। इसको खोलने नहीं आती। अच्छा एक मिनट चुप कर दो। गाइस दिला खोलने लगे और कितनी तेजी से खोल रहे हैं। वही एक्साइटमेंट होती है एक बंदे की। ये फोन आ गया हमारे लिए। इधर से दिखाती इस है। बेचारे से खोलिए। अब सिटी करना। वाह इसके साथ 2 स्टेप्स आए हैं। वाह ऐसी पी भी आई थी। नहीं है ऐसी। एक मिनट छोड़ो, भी आके आई आप मुझे दिखाओगे? ये चल के नहीं रही। इसमें चार्जिंग नहीं है गाइस। ऐसी मेरी आई थी, अब्दुल्ला की नहीं आई थी। ऐसी ना करो। मेरी दूसरी आई थी हैंड वाइट। ऐसी घड़ी मेरी आई थी, अब मेरी ये वाली आ गया। अब गाइस अनबॉक्सिंग मैं करता हूँ और कैमरा मैन में नया कर रही फिलहाल नहीं पकड़ाऊंगा। आप गंदी करते हो। चलो चुप। अब मेरी बारी है गाइस। बैठ के अनबॉक्सिंग करेंगे। और गाइस आज मैं बड़ा खुश हूँ। गाइस आपको पता है मैं कितना खुश होता हूँ इन चीजें आती ना दर पीछे हो जाए ना, मैं बस मेरे से दिखाओ ना। नहीं अभी वो हो रही है ना अब्दुल्ला। अब मैं गाइस अपनी अनबॉक्सिंग करने लगा। अब्दुल्ला ने बड़ी बेकार अनबॉक्सिंग की थी। चलो खुल जा। वाह ओ ये वाला भी है। ये बासु मामू के पास गाइस चेक करें। एक मिनट। अच्छा बासु मामू कसम नहीं खाती थी। पहले इसके में स्ट्रैप जरा इधर बड़ा मजे की चीजें हैं। ये हम रख दो ना, एक मिनट दिखाता हूँ, सबको दिखाऊंगा। पहले गाइस को दिखा ली। ये सबसे प्यारा है ना, ये ग्रीन सॉफ्ट सा। चलो छोड़ दो ना, एक मिनट। वो सॉफ्ट है। मेरी घड़ी क्यों बन गई? दुला ले गया। एक मिनट क्यों छेड़ रही हो? एक मिनट अभी इसको पकड़ मजा के नहीं रखो आया। इधर। अब्दुल्ला अपनी भी खोलो। ले लो। मुझे गाइस एक मिनट ना, पहले व्लॉग को बनाना था, फिर कर लेना आप जो मर्जी। हम दोनों का गाइस मैनुअल भी आया हुआ है। अब एक मिनट ना आया, फिर आप कहते हैं गाइस बताएं हम दोनों में कंपैरिजन में कौन सी घड़ी अच्छी? मुझे तो हम दोनों की अच्छी लग रही है, तो सेम है। हम दोनों की सेम टू, बस कलर इसका ज्यादा है और ये दो बस। गाइस दोनों घड़ियां प्यारी हुई हैं और मैं चाहता ही हूँ ये घड़ी आए। मैं चाहता था देखो पहले गाइस इसके चार्ज पे लगाते हैं, फिर आपसे मिलते हैं क्योंकि ये नया तो घड़ियां देख ले। तो गाइस वैसे ना अब्दुल्ला की ना घड़ी चल नहीं रही। अब्दुल्ला का मैंने मैनुअल मंगवा लिया। अब्दुल्ला ज़रा मेरा मोबाइल लेके ही, बल्कि छोड़ इसको मैंने स्कैन करना है। तो पहले व्लॉग बंद करते हैं, फिर ज़रा इसको स्कैन करते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। ठीक है गाइस, बाय बाय। गाइस मैंने स्कैन करके देख लिया है, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा। पता नहीं कौन से ऑप्शन साथ में दिमाग खराब। एक मिनट छोड़ेगा, एक मिनट घड़ी छोड़ देगा, फिर मुझे बाद में कहते हैं भैया घड़ी स्विच करो। ये दम खुलेगी फिर बंद हो जाएगी। ये खुली, ये गई, टट्टा होगी। इसको 2-3 घंटे के लिए लगाते हैं चार्ज पे। और आपको मैं अपनी घड़ी से दिखाऊंगी भूल गया। ये घड़ी है, इसको आराम से रखना है। 1 मिनट लग कुछ अपनी घड़ी में आप अपना काम करा करो। ये मैंने घड़ी निकाली, ये हो गई घड़ी स्टार्ट। सवाल वाले अच्छा लगे नहीं करो। एक मिनट हाजिर होगी सारे आप लोग मुझे समझाने का। गाइस ये नया तंग कर रही है, इसलिए मैंने उसे डांट लिया।
इस चीज़ में गेम भी है। ये नहीं गेम में जा, ये गेम है छोटी मोटी सी बच्चों वाली। इसको ऐसे खेलते हुए मतलब फोत हो जाते हैं। और एक मंजिला इसकी बैटरी मैंने इतनी कर दी है। इसमें आपको सेटिंग का भी ऑप्शन मिलता है। इसमें आप पासवर्ड भी लगा सकते हैं, टाइम भी ठीक कर सकते हैं, ऐप साउंड मतलब जो मर्जी आप कर सकते हैं। इसको ना आप ना कनेक्ट भी कर सकते हैं उसके साथ, ब्लूटूथ के साथ। मैंने कहीं से निकाला था, एक ऊपर होएगा वहाँ से हम की सकते दो यार। एक मिनट, ये ऐसे एक मिनट, कैमरा से सही नजर नहीं आ रही होगी ना। कोई ऑप्शन था मुझे याद नहीं है, इसमें से ब्लूटूथ कनेक्ट होता है। आप तो सीधा ऐसा करें, अगर आपने ख़रीदनी है तो ख़रीदें। भैया पीनी है नहीं क्या पीनी ग्रीन टी। सीधा सेटिंग पे चलते हैं। यहाँ कहीं ब्लूटूथ होगा, ये रहा ब्लूटूथ। इसको ओपन करते हैं। भैया इसमें से देख रहे हो। हाँ, इसको ऐसे करना तो मसला कुछ नहीं है। टाइम, मेरी घड़ी की सेटिंग सब कुछ में चेंज करनी है। और ये कुछ पट्टे आ जाते हैं इस घड़ी के साथ। और एक मज़े की चीज़ दिखाता हूँ। अगर मैं इस घड़ी को ऐसे करूँ और इसको ऑन करूँ ना, ये ऑन होगी, पीछे से रेड कलर की लाइट निकल रही है। ये मुझे बड़ी मज़े की लगती है। अभी यही घड़ी के कुछ फीचर्स हैं। और अगर आप इस बटन को दबाएंगे तो ये ऑप्शंस आ जाएंगे। ये अगर आप रनिंग कर रहे हैं, साइकिलिंग कर रहे हैं, पहाड़ पे चढ़ रहे हैं, अगर कर रहे हैं पहाड़ पे चढ़ रहे हैं। रुको एक मिनट, स्टॉप को बटन दबा दिया। ओके, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा घड़ी का। उनके मैंने पहले भी ऐसी सेम घड़ी ली थी, लेकिन वो इस लड़के ने तोड़ दी थी। अगर आप फुटबॉल खेल रहे हैं या फिर वो जो भी खेल रहे हैं, आप रनिंग कर रहे हैं, जो मर्जी, तब भी याद है ना ब्लॉगिंग स्टार्ट की थी। हाँ। 2-3 साल पहले की बात। जूते 2-3 साल तो मैं पूरे आए इधर आए। ओ मैं 6 साल हो गए यार। तो मैं कुछ करता नहीं है ना, इसलिए रिकॉर्ड हो गया गलती से। हाँ गाइस, जो आप करना है घड़ी से कर सकते हैं। इसको स्टॉप करते हैं। ओके, मतलब एक तकरीबन एक मोबाइल जैसी घड़ी है। इसके पट्टे लगाते हैं, इसे चलाते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। गाइस, ये मैंने घड़ी तो हफ्ते पहन ली है और अच्छी लग रही है वैसे तो। अच्छी लग रही है। सलवार का भी इसके नीचे बड़ी अच्छी लगती है। छोटे वाले में भी अच्छी लगती है। आप ला ही नहीं रहे ऊपर। बाकी ये मैंने पट्टा वैसे पहले पहना था, ये मुझे पूरा नहीं था, इसलिए ये मैं पट्टा अब्दुल्ला से चेंज कर लूँगा। आप जितने अब्दुल्ला के पास एक ये और एक ये ब्लैक वाला जो भी यार पहला हुआ है। तो अब्दुल्ला तो अगर कोई भी अगर आप ब्लैक या ऑरेंज लेना तो तभी आपके पास दो हो जाएगा, आपका कोई फायदा ही नहीं होगा। ये चाचू आ गए थे जो जाएंगे उधर। नहीं, मैंने देनी नहीं करी उनको, ये मैं दे दूँगा, खैर है, दे दूँगा। अभी ये घड़ी का सारा सेटअप आता है। और गाइस वैसे मैं थक चुका हूँ, इसलिए इस व्लॉग को यहीं से एंड करते हैं। आई होप आप लोगों को व्लॉग पसंद आएगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करके ठोक दें। और नया इस बार आप बोलो, दिल्ला से नहीं, लाइक सब्सक्राइब कर देना प्लीज़।